Colony potential. So they move it. Say साढ़े को दो कंडक्टर है, उन्हें दो कंडक्टर है इनिशियली दोनों के कोल चार्ज हो सकता, दोनों चो एक कोल भी हो सकता दूजे को नहीं हो सकता है ना, जे चार्ज नहीं है तो जीरो है स्टार्टिंग वैल्यू। हूँ ये जो दो कंडक्टर है क्योंकि इन्होंने को चार्ज ਨੂੰ ਸਟੋਰ ਕਰਨ ਦੀ ਅਬਿਲਿਟੀ ਹੈ, ਇਸ ਕਰਕੇ ਇਹ ਪੋਜ਼ੈਸ ਕਰਨਗੇ ਕਪੈਸੀਟੈਂਸ। ਤੋਂ ਆਪਾਂ ਮੰਨ ਲੈਂਦੇ ਹਾਂ ਕਿ ਪਹਿਲੇ ਕੰਡਕਟਰ ਦੀ ਕਪੈਸੀਟੈਂਸ ਹੈ ਸੀ ਵਨ, ਦੂਸਰੇ ਦੀ ਹੈ ਸੀ। ਹੁਣ ਕੋਈ ਵੀ ਚਾਰਜਡ ਕੰਡਕਟਰ ਜੋ ਹੈ ਉਹਦੇ ਕੋਲ ਕਿਊ ਦਾ ਮਤਲਬ ਹੈ ਅਮਾਊਂਟ ਆਫ ਚਾਰਜ ਅਤੇ ਵੀ ਦਾ ਮਤਲਬ ਹੁੰਦਾ चार्ज के कारण पोटेंशियल। तो कंडक्टर वन का पोटेंशियल है वी वन वी टू, ठीक है। हुण ये जो दो कंडक्टर्स है, कंडक्टर वन की कैपेसिटेंस चार्ज और पोटेंशियल का रिलेशन है कंडक्टर दो दे लई ਇਹਦਾ ਮਤਲਬ ਕਿ ਅਗਰ ਤੁਹਾਨੂੰ ਕਿਊ ਸੀ ਔਰ ਵੀ ਚੋਂ ਦੋ ਚੀਜ਼ਾਂ ਵੀ ਪਤਾ ਤਾਂ ਤੀਸਰੀ ਇਸ ਫਾਰਮੂਲੇ ਤੋਂ ਨਿਕਲ ਆਉਣੀ ਹੈ ਨਾ, ਇਹ ਰਿਲੇਸ਼ਨ ਹੈ ਕਿਸੇ ਵੀ ਕੰਡਕਟਰ। ਹੁਣ ਅਗਰ ਤੁਹਾਨੂੰ ਕਿਹਾ ਜਾਏ ਕਿ ਇਹਨਾਂ ਦੋਨੋਂ ਕੰਡਕਟਰਸ ਨੂੰ ਫਿਜ਼ੀਕਲੀ ਟੱਚ ਕਰਾਓ ਜਾਂ ਥਰੂ ਏ ਮੈਟਲ ਵਾਇਰ ਟੱਚ ਕਰਾਓ, ਮੈਟਲ ਵਾਇਰ ਵੀ ਆਪ ਇੱਕ ਕੰਡਕਟਰ ਹੀ ਹੈ ਨਾ, ਤਾਂ ਕੀ ਹੋਏਗਾ, ਚਾਰਜ ਫਲੋ ਕਰੇਗਾ ਪਰ ਚਾਰਜ ਦੇ ਫਲੋ ਕਰਨ ਦੀ ਡਾਇਰੈਕਸ਼ਨ ਕਿਸ ਤਰਫ ਹੋਏਗੀ, ਹਾਇਰ ਪੋਟੈਂਸ਼ੀਅਲ ਟੂ। ਮਤਲਬ ਅਗਰ ਦੋ ਕੰਡਕਟਰਸ ਨੂੰ ਆਪਸ ਦੇ ਵਿੱਚ ਫਿਜ਼ੀਕਲੀ ਟੱਚ ਕਰਵਾਇਆ ਜਾਏ ਜਾਂ ਥਰੂ ਮੈਟਲ ਵਾਇਰ ਟੱਚ ਕਰਵਾਇਆ ਜਾਏ ਤਾਂ ਚਾਰਜ ਨੇ ਫਲੋ ਕਰਨਾ ਵਾ, ਪਰ ਉਦੋਂ ਕਰਨਾ ਜੇਕਰ ਵੀ ਵਨ ਔਰ ਵੀ ਟੂ ਡਿਫਰੈਂਟ ਹੈ, ਅਲੱਗ ਹੈ, ਔਰ ਉਹਨਾਂ 'ਚੋਂ ਇੱਕ ਹਾਇਰ 'ਤੇ ਹੈ ਦੂਸਰਾ ਲੋਅਰ 'ਤੇ ਹੈ। ਤਾਂ ਅਸੀਂ ਕੀ ਕਰਦੇ ਹਾਂ, ਅਸੀਂ ਮੰਨ ਲੈਂਦੇ ਹਾਂ ਕਿ ਵੀ ਟੂ ਜਿਹੜਾ ਵਾ ਉਹ ਗ੍ਰੇਟਰ ਦੈਨ ਵੀ ਵਨ, ਦੋਨਾਂ 'ਚੋਂ ਇੱਕ ਵੱਡਾ ਵਾ, ਵੀ ਵਨ ਵੀ ਮੰਨਿਆ ਜਾ ਸਕਦਾ ਸੀ, ਉਹ ਸਾਡੇ 'ਤੇ ਹੈ, ਮਤਲਬ ਉਹ ਇੱਕ ਅਜ਼ੰਪਸ਼ਨ ਲੈਣੀ ਸੀਗੀ ਆਪਾਂ ਲੈ ਲੈਂਦੇ ਹਾਂ, ਤਾਂ ਵੀ ਵਨ ਵੱਡਾ ਆ ਗਿਆ। ਹੁਣ ਇਹਦੇ ਅਕੋਰਡਿੰਗਲੀ ਚਾਰਜ ਕੀ ਹੋਏਗਾ, ਫਲੋ ਕਰੇਗਾ, ਪਰ ਕਦੋਂ, ਜਦੋਂ ਦੋਨਾਂ ਨੂੰ ਟੱਚ ਕਰਾਂਗੇ चार्ज किस तरफ जाएगा, वी वन तो है ना इस तरफ जाएगा, उदे नाल की होएगा, कैपेसिटेंस से कोई फर्क पाएगा, बोलो है, आंदा नहीं कि पड़ेगा नहीं,
ਕੱਲ ਸੁੱਤਾ ਨਹੀਂ ਗਿਆ ਸਰ? ਹੁਣ ਇੱਥੇ ਫਰਕ ਪਏਗਾ ਕਿ ਨਹੀਂ? ਤੇਰੀ ਤਬੀਅਤ ਤੇ ਪੈ ਚੁੱਕਾ ਹੈ, ਇਹਦੇ ਤੇ ਵੀ ਨਹੀਂ ਪੈਣਾ, ਇਹ ਵੀ ਓਦਾਂ ਹੀ ਰਹਿਣਾ। ਦੱਸਿਆ ਨਹੀਂ ਹੋਇਆ ਕਪੈਸਿਟੈਂਸ ਸਿਰਫ ਕਾਹਦੇ ਤੇ ਡਿਪੈਂਡ ਕਰਦੀ ਹੈ? ਸ਼ੇਪ ਤੇ, ਚਾਰਜ ਤੇ ਡਿਪੈਂਡ, ਪੋਟੈਂਸ਼ੀਅਲ ਤੇ ਡਿਪੈਂਡ। ਕੱਲ ਹੀ ਦੱਸਿਆ ਸੀ, ਪੇਜ ਥੋੜੀ ਭਰਨੇ ਆ, ਲਾਈਨਾਂ ਲਿਖ ਲੈਣੀਆਂ, ਉਹਨੂੰ ਰਿਟੇਨ ਕਰਨਾ। ਸਮਝ ਗਏ? ਫਿਜਿਕਸ ਇਹ ਤੋਂ ਬਿਨਾਂ ਨਹੀਂ ਆਉਣੀ, ਤੇ ਜੇ ਯਾਦ ਰੱਖਣ ਲੱਗ ਪੈਦਾ ਆ ਗਈ, ਆਹ ਫਰਕ ਹੈ ਆਉਣਾ ਤੇ ਨਹੀਂ ਆਉਣਾ। ਤੋ ਇਹਦੀ ਕਪੈਸਿਟੈਂਸ ਕਿੰਨੀ ਰਹਿਣੀ? ਇਹਦੀ ਚਾਰਜ ਤੇ ਫਰਕ ਪਏਗਾ ਕਿ ਨਹੀਂ ਪਏਗਾ? ਕੁਐਸਚਨ ਨਹੀਂ ਪੁੱਛਣਾ ਮੈਂ, ਆਨਸਰ ਦੇਣਾ ਮੈਨੂੰ ਹੈ। ਉਹਦਾ ਕਾਮਨ ਸੈਂਸ ਹੀ ਹੈ ਯਾਰ, ਜੇ ਚਾਰਜ ਕਿਸੇ ਚੀਜ਼ ਦਾ ਚਾਰਜ ਸ਼ਿਫਟ ਹੋ ਰਿਹਾ ਤਾਂ ਚਾਰਜ ਬਦਲੇਗਾ ਹੀ, ਇਹ 'ਚ ਇੰਨੀ ਸੋਚਣ ਦੀ ਲੋੜ ਹੀ ਕੋਈ? ਚਾਰਜ ਬਦਲ ਗਿਆ, ਔਰ ਇਹ ਚਾਰਜ ਦਾ ਫਲੋ ਕਦ ਤੱਕ ਰਹੇਗਾ? ਜਦ ਤੱਕ ਤੋ ਉਸ ਸੇਮ ਪੋਟੈਂਸ਼ੀਅਲ ਨੂੰ ਕੀ ਕਹਿ ਦੇਣਾ? ਕਾਮਨ ਪੋਟੈਂਸ਼ੀਅਲ। ਔਰ ਇਸ ਕੇਸ 'ਚ ਯਾਦ ਕੀ ਰੱਖਣਾ ਨਾ ਕਿ ਇਹ ਹੈ ਇਨੀਸ਼ੀਅਲ ਕੰਡੀਸ਼ਨ ਔਰ ਇਹ ਹੈ ਫਾਈਨਲ ਕੰਡੀਸ਼ਨ। ਇਹ ਫਾਈਨਲ ਕੰਡੀਸ਼ਨ ਉਦੋਂ ਦੀ ਹੈ ਜਦੋਂ ਦੋਨਾਂ ਦਾ ਪੋਟੈਂਸ਼ੀਅਲ ਸੇਮ ਹੋ ਚੁੱਕਾ ਵਾ, ਔਰ ਉਸ ਵੇਲੇ ਦਾ ਇਹਦਾ ਚਾਰਜ ਬਦਲ ਕੇ ਕਿਊ ਵਨ ਤੋਂ ਕਿਊ ਵਨ ਡੈਸ਼ ਹੋ ਗਿਆ, ਔਰ ਇਹਦਾ ਔਰ ਕਿਊ ਵਨ ਡੈਸ਼ ਇਹਦੇ ਬਰਾਬਰ ਹੋਏਗਾ ਔਰ ਕਿਊ ਟੂ ਡੈਸ਼ ਇਹਦੇ ਬਰਾਬਰ ਹੋਏ ਕਿ ਨਹੀਂ? ਅੱਛਾ, ਹੁਣ ਇੱਥੇ ਅਸੀਂ ਇਹ ਮੰਨ ਕੇ ਚੱਲਦੇ ਹਾਂ ਕਿ ਪੂਰੀ ਦੁਨੀਆ 'ਚ ਇਹੀ ਦੋ ਕੰਡਕਟਰਸ ਹੈ, ਹੋਰ ਕੁਛ ਨਹੀਂ ਹੈ ਸਾਡੇ ਲਈ। ਤੋ ਇਹਦਾ ਮਤਲਬ ਇਹ ਦੋਨੋਂ ਮਿਲ ਕੇ ਕੀ ਬਣਾ ਰਹੇ ਹੈ? ਆਈਸੋਲੇਟਡ ਸਿਸਟਮ। ਆਈਸੋਲੇਟਡ ਸਿਸਟਮ ਦਾ ਮਤਲਬ ਨੈੱਟ ਚਾਰਜ ਜ਼ੀਰੋ ਨਹੀਂ, ਸੇਮ ਨੈੱਟ ਚਾਰਜ, ਸੇਮ ਕੋਂਸਟੈਂਟ। ਆਈਸੋਲੇਟਡ ਸਿਸਟਮ ਦਾ ਜਿੰਨਾ ਵੀ ਨੈੱਟ ਚਾਰਜ ਹੈ ਉਨਾ ਹੀ ਰਹੇਗਾ, ਤੋ ਅੰਦਰ ਅਦਲਾ ਬਦਲੀ ਹੋ ਸਕਦੀ ਇੱਕ ਤੋਂ। ਤੋ ਹੁਣ ਇਹ ਦੋਨੋਂ ਮਿਲ ਕੇ ਬਣਾ ਰਹੇ ਹੈ ਆਈਸੋਲੇਟਡ ਸਿਸਟਮ, ਤਾਂ ਇਹਨਾਂ ਦੋਨਾਂ ਕੋਲ ਇਨੀਸ਼ੀਅਲੀ ਟੋਟਲ ਚਾਰਜ ਕਿੰਨਾ ਵਾ ਔਰ ਫਾਈਨਲੀ ਕਿਊ ਵਨ ਡੈਸ਼ ਪਲੱਸ, ਦੋਨੋਂ ਕੀ ਰਹਿਣੇ ਆ? ਇਕੁਅਲ। ਐਸ ਬੋਥ ਕੰਡਕਟਰ ਹਾਲੇ ਲਿਖੀ ਹੋਣਾ ਫੋਰਮ ਐਨ ਆਈਸੋਲੇਟਡ ਸਿਸਟਮ ਇਸ ਕਰਕੇ ਲਾਅ ਆਫ ਕੰਜ਼ਰਵੇਸ਼ਨ ਆਫ ਚਾਰਜ ਦੇ ਅਕੋਰਡਿੰਗਲੀ ਆ ਬਣ ਗਿਆ। ਹੁਣ ਇਹਨੂੰ ਤੁਸੀਂ ਜਿੱਦਾਂ ਮਰਜ਼ੀ ਮੋਡੀਫਾਈ ਕਰ ਸਕਦੇ ਆ। ਜਿੱਦਾਂ ਹੁਣ ਸਪੋਜ਼ ਕਰੋ ਮੈਂ ਇਹਦੀ ਜਗ੍ਹਾ ਤੇ ਆਹ ਵੈਲਿਊ ਫਿਲ ਕਰਦੀ ਹਾਂ ਤਾਂ ਵੀ ਸੀ ਕੀ ਵੈਲਿਊ? ਸਮਝ ਆਈ ਗੱਲ? ਅੱਛਾ, ਹੁਣ ਸੋਚ ਕੇ ਦੇਖੀਏ। ਜਦੋਂ ਖਿਆਲ ਦੇ ਯੁੱਗ 'ਚ ਕਿਊ ਵਨ ਕਿਊ ਟੂ ਦੀ ਗੱਲ ਕਰੀਏ, ਆਹ ਵੈਲਿਊ ਵੀ ਪੁੱਟ ਕੀਤੀਆਂ ਜਾ ਸਕਦੀਆਂ। ਮਤਲਬ ਕਾਮਨ ਪੋਟੈਂਸ਼ੀਅਲ ਦੀ ਵੈਲਿਊ ਦੇ ਲਈ ਤੁਹਾਨੂੰ ਬੇਸਿਕਲੀ ਕੀ ਚਾਹੀਦਾ? ਟੋਟਲ ਚਾਰਜ ਕਿਊ ਵਨ ਪਲੱਸ ਕਿਊ ਟੂ ਤੇ ਸੀ ਵਨ ਪਲੱਸ ਸੀ ਟੂ ਕਪੈਸਿਟੈਂਸ। ਤੋ ਕਿਊ ਵਨ ਦੀ ਜਗ੍ਹਾ ਤੇ ਸੀ ਵਨ ਵੀ ਵਨ ਔਰ ਕਿਊ ਟੂ ਦੀ ਜਗ੍ਹਾ ਤੇ ਇਹ ਲਿਖਿਆ ਜਾ ਸਕਦਾ।
तो एक कॉमन पोटेंशियल की एक्सप्रेशन है, हम इन आप लिख लीए, देखो वेन वेन टू डिफरेंट वेन टू कंडक्टर्स एट डिफरेंट इलेक्ट्रिक पोटेंशियल्स आर placed in electrical contact with each other comma charge will flow from कंडक्टर एट हायर पोटेंशियल टू कंडक्टर एट लोअर पोटेंशियल अंटिल It is called common potential. और ये सारा फिर draw कर लो expression for common potential. मेरी शाहकोट साइड, तेरे मम्मी दी मेरी कैंट है, कैंट की है और कल
ਕੱਲ ਆ ਕੇ ਵੀ ਦੇ ਸਕਦੇ ਆ, ਕੱਲ ਵੀ ਫ੍ਰੀ ਆ ਤੁਸੀਂ, ਛੁੱਟੀ ਆ, ਹੈਨਾ। ਕੱਲ ਨੂੰ ਏਦਾਂ ਕਰੀਓ, ਕੱਲ ਦਾ ਟਾਈਮ ਟੈਸਟ ਦਾ ਨੋਟ ਕਰ ਲਓ, ਇੱਕ ਟੈਸਟ ਫੋਟੋ ਸਟੇਟ ਬਣ ਹੋਇਆ ਪਿਆ ਵਾ, ਜਾ ਕੇ ਚੱਕ ਕੇ ਕਰ ਲਈਏ। ਕੱਲ ਦਾ ਟਾਈਮ ਦੋ ਆਪਸ਼ਨ ਰੱਖ ਲਓ, ਇੱਕ ਸਵੇਰ ਦੀ ਰੱਖ ਲਈਏ, ਏਦਾਂ ਕਰ ਲਓ 8 to 10 ਦੇ ਵਿੱਚ ਆ ਜਾਓ, ਠੀਕ ਹੈ। ਦੂਸਰੀ ਆਪਸ਼ਨ ਰੱਖ ਲਓ ਸ਼ਾਮ ਨੂੰ 4 to 6, 6 ਵਜੇ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਵੀ ਆ ਸਕਦੇ ਹਾਂ, 4 ਵਜੇ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਹੀ ਆਈਓ ਫਿਰ, ਜਾਂ ਸਵੇਰੇ ਆ ਜਾਈਓ, ਠੀਕ ਹੈ। ਛੁੱਟੀ ਹੈ, ਸਵੇਰੇ ਆ ਜਾਈਓ, ਟੈਸਟ ਦੇ ਦਈਓ। ਹੁਣ ਲਿਖੋ ਵਧੀਆ ਲੈਣੇ ਆ
ਕੰਪੀਟੀਸ਼ਨ ਕਲੀਅਰ ਕਰਾਂ। ਚਲੋ ਹੁਣ ਪੁੱਤਰ ਇੱਥੋਂ ਇੱਕ ਹੋਰ ਇੰਟਰਸਟਿੰਗ ਗੱਲ ਦੇਖੋ, ਜੋ ਰਿਕਾਰਡ ਹੋ ਜਾਣਾ ਹੁਣ ਦੇਖੋ, ਦੋ ਕੰਡਕਟਰ, ਪਹਿਲੇ ਦਾ ਚਾਰਜ ਕਿਊ ਵਨ ਹੈ, ਦੂਸਰੇ ਦਾ ਕਿਊ ਟੂ ਹੈ, ਔਰ ਉਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਜਦੋਂ ਕਨੈਕਟ ਕਰਕੇ ਅਲੱਗ ਕੀਤੇ ਤਾਂ ਚਾਰਜ ਕਿਊ ਵਨ ਡੈਸ਼ ਕਿਊ ਟੂ ਡੈਸ਼ ਹੋ ਗਿਆ। ਤਾਂ ਕਿਊ ਵਨ ਡੈਸ਼ ਫਾਈਨਲ ਚਾਰਜ ਹੋ ਗਿਆ ਪਹਿਲੇ ਦਾ, ਕਿਊ ਟੂ ਡੈਸ਼ ਫਾਈਨਲ ਚਾਰਜ ਹੋ ਗਿਆ। ਤਾਂ ਨੋਟ ਕਰੋ, ਆ ਦੇਖਿਓ ਫਿਰ ਨੋਟ ਕਰਕੇ, ਜਿਹੜਾ ਫਾਈਨਲ ਚਾਰਜ ਹੈ ਕਿਊ ਵਨ ਡੈਸ਼, ਸੀ ਵਨ ਵੀ ਸੀ ਹੈ, ਬੀਸੀ ਦੀ ਵੈਲਿਊ ਇੱਥੋਂ ਲਿਆਈਏ, ਇੱਥੋਂ ਵੀ ਲੈ ਸਕਦੇ ਹਾਂ, ਇੱਥੋਂ ਵੀ ਲੈ ਜਾ ਸਕਦੇ ਹਾਂ, ਉਹ ਤਾਂ ਇੱਕੋ ਚੀਜ਼ ਹੀ ਹੈ ਨਾ। ਤੇ ਕਿਊ ਟੂ ਡੈਸ਼ ਚੈੱਕ ਕਰਕੇ ਦੇਖੋ, ਹੁਣ ਆਪਾਂ ਨੂੰ ਤੁਹਾਨੂੰ ਯਾਦ ਆਉਣਾ ਚਾਹੀਦਾ ਜਦੋਂ ਚਾਰਜਿੰਗ ਬਾਏ ਕੰਡਕਸ਼ਨ ਦਾ ਕੇਸ ਆਇਆ ਸੀ। ਚਾਰਜਿੰਗ ਬਾਏ ਕੰਡਕਸ਼ਨ ਦਾ ਕੇਸ ਆਪਾਂ ਸਪੈਸ਼ਲੀ ਆਈਡੈਂਟੀਕਲ ਕੰਡਕਟਰਸ ਲਈ ਕੀਤਾ ਸੀ। ਆਈਡੈਂਟੀਕਲ ਕੰਡਕਟਰਸ ਦਾ ਮਤਲਬ ਹੁੰਦਾ ਵਾ ਕਪੈਸਿਟੈਂਸ ਬਰਾਬਰ, ਸੀ ਵਨ ਸੀ ਟੂ ਬਰਾਬਰ, ਔਰ ਉਹਦੇ ਵਿੱਚ ਅਗਰ ਜੁੜਨ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾਂ ਕਿਊ ਵਨ ਕਿਊ ਟੂ ਚਾਰਜਿਸ ਹੈ ਤਾਂ ਜੁੜਨ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਚਾਰਜਿਸ ਕੀ ਹੋ ਗਏ ਸੀ, ਕਿਊ ਵਨ ਪਲੱਸ ਕਿਊ ਟੂ ਬਾਏ ਟੂ ਹੋ ਗਏ ਸੀ, ਇਹੀ ਸੀ ਨਾ। ਹੁਣ ਇੱਥੇ ਦੇਖਿਓ ਉਹੀ ਰਿਜ਼ਲਟ ਆਉਣਾ, ਜੇ ਇਹ ਆਈਡੈਂਟੀਕਲ ਕੰਡਕਟਰਸ ਹੈ ਤਾਂ ਸੀ ਵਨ ਸੀ ਟੂ ਬਰਾਬਰ ਹੈ, ਤਾਂ ਇੱਥੇ ਆ ਵੀ ਸੀ ਹੋ ਗਿਆ, ਆ ਵੀ ਸੀ ਹੈ, ਆ ਵੀ ਸੀ ਬਰਾਬਰ ਹੈ ਨਾ, ਸੀ ਸੀ ਕੱਟੇਗਾ ਸਿਰਫ ਥੱਲੇ ਟੂ ਰਹਿ ਜਾਣਾ, ਉੱਥੇ ਦਾ ਮਤਲਬ ਪਹਿਲੇ ਕੰਡਕਟਰ ਦਾ ਫਾਈਨਲ ਚਾਰਜ ਕੀ ਹੈ, ਕਿਊ ਵਨ ਬਾਏ ਟੂ ਆ ਗਿਆ ਕਿ ਨਹੀਂ, ਉਹੀ ਰਿਜ਼ਲਟ। ਪਰ ਇਹ ਆਇਆ ਜਿਹੜੇ ਲਈ ਹੈ ਆਈਡੈਂਟੀਕਲ, ਮਤਲਬ ਸੇਮ ਕਪੈਸਿਟੈਂਸ, ਉਹੀ ਸੇਮ ਹੈ, ਮਤਲਬ ਇਹ ਥੋੜ੍ਹਾ ਜਨਰਲਾਈਜ਼ ਰਿਜ਼ਲਟ ਹੋ ਗਿਆ ਸਾਡੇ ਕੋਲ ਕਿ ਕੰਡਕਟਰਸ ਚਾਹੇ ਆਈਡੈਂਟੀਕਲ ਹੈ ਜਾਂ ਨਹੀਂ ਹੈ, ਉਹ ਸਾਡੇ ਕੋਲ ਆਪਸ਼ਨ ਹੋ ਗਈ ਕਿ ਅਸੀਂ ਉਸ ਕੰਡਕਟਰ ਦਾ ਫਾਈਨਲ ਚਾਰਜ ਦੱਸ ਸਕਦੇ। For identical conductors, C1 is equal to C2 is equal to C. So, Q1 dash likho, kitna hoga? ਆਈਸੋਲੇਟਡ ਸਿਸਟਮ ਦੀ ਟੋਟਲ ਐਨਰਜੀ, ਸੋਰੀ ਟੋਟਲ ਚਾਰਜ ਕੀ ਰਹਿੰਦਾ ਵਾ, ਕੰਜ਼ਰਵ ਰਹਿੰਦਾ, ਕੰਜ਼ਰਵ ਰਹਿੰਦਾ, ਠੀਕ ਹੈ। ਪਰ ਇੱਕ ਨਾ ਟਰਮ ਆਉਂਦੀ ਹੈ ਟੋਟਲ ਐਨਰਜੀ, ਇੱਕ ਹੁੰਦੀ ਟੋਟਲ ਐਨਰਜੀ, ਆਈਸੋਲੇਟਡ ਸਿਸਟਮ ਦੀ ਟੋਟਲ ਐਨਰਜੀ ਵੀ ਹਮੇਸ਼ਾ ਕੰਜ਼ਰਵ ਹੈ, ਕਿਉਂਕਿ ਲਾਅ ਆਫ ਕੰਜ਼ਰਵੇਸ਼ਨ ਆਫ
एनर्जी का यही स्टेटमेंट है ना किसी भी आई, पर जो असि वर्ड टोटल एनर्जी कहने कंजर्व है उस एनर्जी च काइनेटिक एनर्जी, पोटेंशियल एनर्जी, साउंड एनर्जी, हीट एनर्जी, लाइट एनर्जी, हर तरह की एनर्जी इन्वॉल्व, समझेंगे? तो टोटल एनर्जी च हर तरह की एनर्जी आ जाती है। पर आप कल ही एक टॉपिक कल या इसको पहला एक दिन पहला देखा सी कि जो भी थोड़े सामने चाहे चार्ज्ड कैपेसिटर है ते चाहे चार्ज्ड कंडक्टर है उदे कोल पोटेंशियल एनर्जी स्टोर होंगी है, इलेक्ट्रिक पोटेंशियल एनर्जी। क्या फार्मूला होना? हाफ हाँ। तो आ डायग्राम थोड़े कोल बनी हुई है ना, तो आ वीसी की वैल्यू भी थोड़े कोल है, आ वाली अभी है, अभी है दोनों है। तो हम मैं की करन लगा, देखियो बिफोर मेकिंग कॉन्टैक्ट इस दी पोटेंशियल एनर्जी होएगी हाफ सीवी स्क्वायर, और इसकी पोटेंशियल एनर्जी होएगी हाफ तो बिफोर मेकिंग कॉन्टैक्ट टोटल पोटेंशियल एनर्जी की होएगी दोनों का सम, इनिशियल कह दो बिफोर, और ए बन जाएगा हाफ कितना बन गया, अच्छा आफ्टर मेकिंग कॉन्टैक्ट फाइनल पोटेंशियल एनर्जी की होएगी यदि पोटेंशियल एनर्जी हाफ सी वन बी सी स्क्वायर, और यदि हाफ ए बन गई हाफ हाफ सी वन बी सी स्क्वायर प्लस सी टू हाफ कॉमन कर लिया, ठीक है। उन जितना सी टोटल एनर्जी बारे गल करते हैं कि वह तो बराबर है, या सी टोटल चार्ज बारे गल करते हैं आइसोलेटेड सिस्टम तो बराबर है, पर यह एनर्जी नहीं है, यह इलेक्ट्रिक पोटेंशियल एनर्जी है। पूरी एनर्जी का एक फॉर्म है, सिंगल फॉर्म, तो इसका कंजर्व रहना जरूरी नहीं होता, समझ गए? क्योंकि पोटेंशियल एनर्जी अलग अलग फॉर्म च कन्वर्ट हो सकती है। हुण इत्थे असीं इह प्रूव करना है, जे असीं प्रूव करता कि यू आई और यू एफ बराबर है फिर तो कंजर्व है, पर जे यू आई और यू एफ च फर्क आ गया फिर कंजर्व नहीं है। हुण इहनू इस एक्सप्रेशन नू थोड़ा जिहा मॉडिफाई किया जा सकता, बी सी स्क्वेयर कॉमन आ गया है ना, बी सी स्क्वेयर की वैल्यू पुट की जा सकती है की होंगी यू वन, पर इतने आप सी वी ना चल रहे हैं तो सी वन बी वन प्लस होल स्क्वायर, हम तो नीचे C1 प्लस C2 का होल स्क्वायर है, ऊपर C1 प्लस C2 है, एक बच गया, अंदर की रह गया इतने आही रह गया सिर्फ C1 V1 प्लस C2 V2 का, फर्क पता लगा? इतने इधर भी स्क्वायर है, नाल आ भी है, जब एक अटैक्ट हो गया तो आ पहला रह गया, आ स्केयर रह गया, तो आप यूएफ इतना भी देख सकते पहला इस तरह के देखो हेडिंग तो तुम पता नहीं होना लॉस ऑफ एनर्जी, लॉस ऑफ पोटेंशियल एनर्जी,
यूआई और यूएफ अगर सानू मिल गए चेंज इन पोटेंशियल एनर्जी यूएफ माइनस यूआई काट के देखिए ओपन कर सकते हैं तुम आ वाली टर्म तो बन गई सी वन स्क्वेयर वी वन स्क्वेयर प्लस सी टू स्क्वेयर वी टू स्क्वेयर प्लस सी वन सी टू वी वन वी है ना ए स्क्वेयर प्लस बी स्क्वेयर प्लस टू ए बी और हाँ माइनस है हाले एक स्टेप और बता सकते हैं तुम इन्हें इधर ना मल्टीप्लाई होना हाले ब्रैकेट ही रखो इन ताकि माइनस का चक्कर पे आए ना नहीं तो अदरवाइज तो इन्हें इधर ना मल्टीप्लाई करो ब्रैकेट खोल के देखो आ नेगेटिव है आ पॉजिटिव है ब्रैकेट खोलूंगे आ नेगेटिव हो जानी यार आ पॉजिटिव है खत्म हो गया तो साढ़े कोल की बचे आ ब्रैकेट च एक आ टर्म है एक प्लस है आ माइनस हो जानी ब्रैकेट खोल लेंगे और आ भी माइनस हो जानी ब्रैकेट खोल लेंगे और दोन याना कितना कोल C1 C2 कॉमन है तो इधर कोल आ गया 2 V1 V2 माइनस V1 स्क्वायर माइनस V2 स्क्वायर अच्छा इधर देखियो तो एक स्टेप ले लो और मैं माइनस साइन बार शिफ्ट करता कॉमन अंदर बन गया V1 स्क्वायर प्लस V2 स्क्वायर माइनस 2 V1 V1 माइनस V2 का होल स्क्वायर फॉर्मूला हमेशा ले पता होना चाहिए कि किसी भी टर्म का जो स्क्वायर है वो पॉजिटिव होगा नेगेटिव होना नहीं है ना क्योंकि फिर वो इमेजिनरी चाहे ना काम तो कैपेसिटेंस भी हमेशा पॉजिटिव ही होनी है या जीरो होनी नेगेटिव तो होनी है इसका मतलब आ टर्म की पॉजिटिव होगी पॉजिटिव इनटू नेगेटिव मतलब जी चेंज इन पोटेंशियल एनर्जी नेगेटिव आ रही है मतलब फाइनल जो इनिशियल माइनस करन ते आंसर नेगेटिव आंदा मतलब फाइनल घट है इनिशियल ज्यादा है इनिशियल ज्यादा फाइनल घट है एनर्जी मतलब लॉस होया ठीक है और ये बड़ा इंपॉर्टेंट रिजल्ट है जेड़ा लास्ट के आया ना डेल्टा यू इज इक्वल टू माइनस सी1 सी2 ओवर
सर्किट डायग्राम गिवन है। Find equivalent capacitance between points number 1 A and B, the number 2 A and B. देखो पुत्र, उन पहले पार्ट जब पर ए और बी दे विच इक्विवेलेंट कैपेसिटेंस, मतलब असी कंपेयर के किथे आना, ए तो चल के बी दे आना, उन ए तो चलना शुरू करिए, ता ए तो मैं पहुंचया, हुण इहदा कोई नाम रख दिंदे आ, ई रखता नहीं सी करता, क्योंकि इत्थों दो रस्ते हो गए, हुण ई तो अगे इधर नूं भी आपां आ सकदे आ, और इधर नूं भी जा सकदे आ, एफ हो गया, हुण एफ तो अगे भी आपां इधर नूं जा सकदे आ, पर इस सी तो अगे रस्ता मतलब टुट गया काम, है ना, अगे है नहीं सी तो अगे, इहदा मतलब इधर नूं जाना साडे लई क्योंकि होर अगे जा ही नहीं सकते, पर एफ तो आपां इधर नूं आ सकते हैं और इधर नूं भी जा सकते सी, पर फिर और इधर फायदा इधर नूं वापस आवांगे और आ जिहड़ा रस्ता वा क्योंकि इधरों का आई है, हूँ इधर नहीं जाना, अगे नूं चल जाना, इहदा मतलब आ दो रस्ते साडे लई यूजफुल आ वाले, तो आपां की करना, इन्हां नूं खत्म कर देना, मतलब जदों सॉल्व करना शुरू कीता तां इन्हां नूं उतारता, पहले पार्ट लई इन्हूं उतारता, हुण आ बचिया, हुण दुबारा देखो पुत्तर, आ रस्ता नजर आ रहा है, वाला रस्ता ई एफ जी और एक कोई रस्ता कि नहीं, ई एफ जी एच सिंगल पाथ है, ई तो एफ, एफ तो जी, जी तो एच, एक रस्ता वा, कुछ तो बोलो है, एक रस्ता वा, एक रस्ते का की मतलब होता है, एक गली जा रही हो वो को हम राइट नू या लेफ्ट नू मुड़ रही है, बट फोर पासे नू नहीं जा रही, रस्ता की अंदर पता पाथ, तो ई तो एफ, एफ तो जी, जी तो एच, एक ही रस्ता वा, है एक ही है ना, एक रस्ते ते जिन्ने कैपेसिटर होंगे वो सारे
ਇਹਦਾ ਮਤਲਬ ਆ ਤਿੰਨੋ ਇਹਨਾਂ ਦਾ ਰਿਜ਼ਲਟ ਕੀ ਆਊ? 1/C1 + 1/C1 ਤਿੰਨ ਵਾਰੀ ਤੋ 3C 3/C ਉਹਨੂੰ ਉਲਟਾ ਵੀ ਕਰਨਾ ਸੀ ਬਾਏ ਇਹਦਾ ਮਤਲਬ ਆਈ ਹੈ ਆ ਸੀ ਹੈ ਆ ਏ ਹੈ ਆ ਸੀ ਹੈ ਆ ਸੀ ਹੈ ਆ ਬੀ ਹੈ ਆ ਐਚ ਹੈ ਹੁਣ ਆ ਰਸਤੇ ਦੀ ਟੋਟਲ ਕੈਪੈਸਿਟੈਂਸ ਕੀ ਹੋ ਚੁੱਕੀ ਹੈ? और ये तीनों हन रिजल्ट आ जो करो मैडम ए ई एच बी से भी जा सकते थे बी की तरफ है? हम ए ई एच बी से भी जा सकते थे सीधे बी की तरफ नहीं तो दूसरी ऑप्शन है नहीं नाल साडे वो भी रास्ता चल रहा है ना बट आ रास्ते तो यस सर वैसे मैडम वैसे ए ई एच बी से नहीं जा सकते थे पर ही ने दो रस्ते नहीं हो रहे रिजल्ट आएगा टेंथ इलेवन इलेवन ਤਿੰਨੋਂ ਕੀ ਹੈ ਇਹਦਾ ਰਿਜ਼ਲਟ ਕਿੱਦਾਂ ਆਣਾ? दूसरा पार्ट लीजिए ए टू डी डी है ना ना देखियो
हूँ आप एंटर कितों करना बाहर डी तो जो आप अगे वे ई ते आ गए किन्ने रस्ते हो गए इधर और इधरों जो इतने पहुंचे इधर नाम पहला रख लो एफ जी एच करता तो जो ई तो एच पहुंचे तो इधर नू जा पाना ना और एफ तो इधर नहीं जा पाना क्योंकि अगे खुला रहा इधर आना इधर मतलब इस बार ये ओपन से क्या ना एक वो आठ हो गया उन तो आलू कुछ समझ आई है देखो सबसे पहले से इंडिया कर दी तो फोन देखो आहा एक तक एक रास्ता बना और अभी है ना तो आ सीरीज चल तो ये बनेगा और आ दोनों सीरीज है ना सीसी सी बाई टू हो और आवी दोनों और आ दोनों रास्ते की आपस की बाई टू फिर सी आ जू तो ये तो आई बन गए नंबर वन इक्विवेलेंट कैपेसिटेंस बिटवीन ए एंड बी
नंबर टू चार्ज ऑन ईच कंडक्टर कैपेसिटर नंबर थ्री टोटल चार्ज बिटवीन ए एंड बी पोटेंशियल डिफरेंस चौथा पोटेंशियल डिफरेंस अक्रॉस ईच कंडक्टर ईच कैपेसिटर एंड पोटेंशियल डिफरेंस बिटवीन ए एंड बी. देखो कितना सोचोगे उत्तर होना तीनों तो यहाँ का रिजल्ट था 12 आ गया और ए हम दोनों तो यहाँ का रिजल्ट आ जाना 6. पता ना क्योंकि ये दो सीरीज जोड़ना था सी बाय टू हो जाता है क्या इतना चार्ज केवल है इतना चार्ज केवल है कितना क्योंकि आप यहाँ सीरीज से अभी अच्छा इन दोनों में सीरीज का रिजल्ट है ये भी मतलब टोटल चार्ज कितना हुआ टोटल चार्ज. अच्छा टोटल पोटेंशियल डिफरेंस भी करना की हो जू क्यू इज इक्वल टू सी वी वी इज इक्वल टू क्यू बाय सी तो 2 वोल्ट आ गया टोटल पोटेंशियल डिफरेंस पता लगा. सी और बी सी और क्यू पता वा बी निकल आएगा ना कितना बी की होता क्यू बाय सी 1 वोल्ट है ना. हम इधर आओ इधर पोटेंशियल डिफरेंस 1 वोल्ट पर ये रिजल्ट है पैरेलल कॉम्बिनेशन का तो पैरेलल कॉम्बिनेशन दे रिजल्ट दा पोटेंशियल डिफरेंस ते कल्ले कल्ले कैपेसिटर दा पोटेंशियल डिफरेंस इसका मतलब अभी 1 वोल्ट है अभी 1 वोल्ट है ते अभी ते जे सी और वी पता लग गए तो क्यू सी वी तो क्यू आ जाए समझ आई गल. मतलब इस तरह ना डायग्राम की हेल्प के नाल जो है टाइम थोड़ा ज्यादा लग सकता है डायग्राम बनाने के लिए बट रिजल्ट्स आसानी नाल पता लग जाते हैं ना प्रैक्टिस होती है. सो ए टॉपिक जिहड़ा इहदे नाल अपना थ्योरी पोर्शन हो गया इलेक्ट्रोस्टैटिक कवर ते हुण नेक्स्ट क्लास जिहड़ी है तुहाडी ओह होएगी फ्राइडे. You need to eat.
कल वो टेस्ट रिव्यू है ना,